अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय बर्ड्स चैनल। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दियों में आपने परिंदों और उनके बच्चों की हिफाजत जो है वो किस तरीके से करनी है। तो दोस्तों, सर्दियों में अच्छी ब्रीड लेने के लिए और अंडे बच्चे लेने के लिए इनकी केयर और इनकी जो फीड है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है इनकी खुराक, जिसमें आप जो है वो बाजरा इनको देंगे। लेकिन सर्दियों में आपने बाजरे में एक चीज़ मिक्स करनी है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, एवियन कैप्सूल है। ये चीज़ आपने जो है वो बाजरे में मिक्स करके इनको जो है वो खिलानी है। दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ है एग। जो एग है वो सर्दियों में आपने इनको वो बॉयल करके देना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है जो इनके विटामिन्स को कंप्लीट करेगा। एग जो है वो बॉयल करके आप इनके पिंजरे में रख दें। तीसरी इम्पोर्टेंट चीज़ है मिक्स फीड। मिक्स फीड में जो है वो बाकी सारी चीज़ें जो है वो मिक्स उन्होंने ऑलरेडी की होती हैं, दुकान से मिल जाती हैं। ये अपने परिंदों को जो है वो दें, सिर्फ खाली बाजरा ना दें। ये दो चीज़ें जो है वो आपने अपने परिंदों को लाजमी देनी है। जब आप ये चीज़ें इनको प्रोवाइड करेंगे तो आपके जो बर्ड्स हैं वो एक तो हेल्दी होंगे, उनके विटामिन्स पूरे होंगे और फिर वो अच्छी ब्रीड करेंगे। इसके अलावा जो है वो अपने जो पैरट्स की प्लेस है उसको आपने ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे ठंडी हवा जो है वो इनको ना लगे। इससे बचाने के लिए आप जो है वो एक 40 वाट का जो बल्ब है वो अपने पिंजरों के साथ जो है वो लगा सकते हैं, ठीक है, जहाँ पे आप जो है वो इनकी हिफाजत करें। इसके बाद आपने रात के टाइम पे एक कवर लेना है, जिसको जो है वो आप इसे अच्छे तरीके से कवर कर सकें। जो है वो कोई भी गर्म कपड़ा घर में पड़ा हो वो ले लें, आप इसके ऊपर जो है वो पिंजरे पे रख दें, ताकि इनको जो है वो ठंडी हवा जो है वो बहुत कम लगे। इसके साथ साथ इम्पोर्टेंट चीज़ है रात का पड़ा हुआ पानी। ठंडा पानी जो है वो आपने कभी भी इनको जो है वो पीने के लिए नहीं देना। रात के टाइम पे आपने जब इनको कवर करना है तो उसके साथ साथ आपने इनका जो ठंडा पानी है वो रात वाला वो निकाल के बाहर रख देना है। सुबह जब आप इसको अनकवर्ड करें, यानी इसका कवर हटा दें, तो उसके बाद आप जो पानी है वो फ्रेश और थोड़ा सा गर्म, नीम गर्म पानी करके आपने जो है वो इनके आगे रखना है। सर्दियों का जो टॉप बिज़नेस है पैरट्स का, उसमें यही चीज़ें होती हैं कि आप जब अपने पैरट को अच्छी फीड देंगे और अच्छी जो है वो खुराक देंगे, इनकी हिफाजत करेंगे, तो ये सर्दियों में सबसे ज़्यादा अंडे और बच्चे करते हैं। तो जब भी कोई बंदा इसका बिज़नेस कर रहा हो तो सर्दियों में मैक्सिमम ब्रीड जो है वो इनसे ले लेनी चाहिए, क्योंकि गर्मियों में इस तरह ये इतनी ब्रीड नहीं दे सकते जितनी सर्दियों में देते हैं। लेकिन सर्दियों में वही परिंदे ब्रीड करते हैं जिनकी जो है वो केयर की जाती है, जिनको अच्छी खुराक जो है वो मिक्स फीड दी जाती है। इसके अलावा एवियन कैप्सूल जो मैंने शुरू में आपको बता दिया, ये सारी चीज़ें जब आप इनको देंगे, आपके परिंदे जो हैं वो हेल्दी होंगे, एक्टिव होंगे, और आपकी जितनी भी फीमेल्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो पिंजरों के अंदर होंगी और वो अंडे और बच्चे करेंगे। मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो गर्मियों में तो मर जाते हैं, लेकिन सर्दियों के जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो अच्छे और हेल्दी हो जाते हैं, क्योंकि वो माँ बाप के साथ ज़्यादा वक्त स्पेंड करते हैं और माँ बाप उनको ज़्यादा वक्त में जो है वो फीड करवा रहे होते हैं। तो इसलिए इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप जो है वो इनको साथ साथ इनके जो मिक्स फीड है उसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कनेरी। ये थोड़ी सी महंगी होती है, लेकिन सर्दियों में जो है ना वो जब भी आप फीड लेने जाएं तो दुकानदार से कहें जी इसमें कनेरी भी जो है वो मिक्स करके दें, या फिर आप जो है वो 200 या 300 रुपये की कनेरी जो है वो अलहदा से ले लें। आप देख रहे होंगे कि माशाल्लाह जितने भी मेरे बर्ड्स हैं ये माशाल्लाह एक्टिव भी हैं, हेल्दी भी हैं और इनके कलर्स भी बहुत खूबसूरत हैं। तो इसका सिर्फ़ और सिर्फ एक ही राज है कि मैं अपने जो परिंदे हैं इनको सीज़न वाइज़ जो है ना इनकी फ़ीड देता हूँ और इसके अलावा इनकी हिफाजत करता हूँ। हाँ, वो रिंग नेक हो और ऑस्ट्रेलियन पैरट्स हों, जिस तरह आपको ये केज नज़र आ रहे हैं, तो ये केजेस जो हैं वो रात के टाइम पे ढक दिए जाते हैं। इनका जो पानी है वो मैंने, ये ऊपर आपको बॉटल भी नज़र आ रही होगी छोटी सी, तो ये पानी वाली बॉटल मैंने बाहर रखी हुई है। शाम के टाइम पे मैं इसकी बॉटल बाहर निकाल देता हूँ और सुबह के टाइम पे गर्म पानी जो है वो उसमें मिक्स करके जो है वो इनको दिया जाता है। दोस्तों, अपनी जितनी भी परिंदे हैं, कोई भी चीज़ है उसकी हिफाजत करें तो उससे आप शौक़ भी आप पूरा कर सकते हैं और साथ साथ उससे अच्छी ब्रीड भी ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को अपने दोस्तों तक, अपने जानने वालों तक लाजमी शेयर किया करें, ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो जो है वो दूसरों के काम भी आएँ। तो इंशाल्लाह बाकी वीडियो में भी आपको सर्दियों में हिफाजत के लिए बताएँगे। तब तक ओके, अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह। अपनी और अपने बच्चों की हिफाजत करें।